are there? Yeah, 1, 2, 3. So what is this place? Am I hearing something? What is that noise, man? As you can see, this is a bhutia lift. So, एक स्क्वायर मीटर की जगह पे स्क्वायर मीटर भी नहीं है, आधा स्क्वायर मीटर है। हाँ, probably how many kilos? 544 kilos, you know? क्या हो रहा है भाई? पता नहीं भाई। कुछ नहीं, कैमरा खेल रहे हैं हम लोग। I think the door is not closed properly. Yes, it's not closed. Versus तो नहीं रहे ना? Holy fuck! You like crash down, right? तो हम लोग निकल गए। अब मुझसे ज्यादा एक्सप्लेन अभिषेक भैया ज्यादा अच्छा करेंगे। By the way, he's भैया's friend, शायद भैया's friend. So what happened is, in short, this place doesn't allow cameras to operate. Such a waste of a good place. They do not allow, you know, sab pura khali pada hua hai. They do not allow people like us or willing to spend some time, good time over there. Okay, I don't know how these guys carry out their business. Also good amount of bucks. The elevators are not working. And the behavior. बिहेवियर का तो भाई क्या ही कहने। टेल समथिंग सोमजीत, व्हाट, हाउ डिड ही बिहेव? आई विजिटेड अ लॉट ऑफ गुड रेस्टोरेंट्स एंड पब्स, नो पर्सन, नॉट इवन अ सिंगल वन हैज बिहेव्ड सो रूडली लाइक दिस पर्सन डिड। द मैनेजर ऑफ रूफटॉप बार, I would definitely say please don't visit. Okay. We were convinced कि चलो यहाँ तक आ ही गए हैं तो कुछ खा पी के निकलते, because बहुत देर से as I had said कि lunch नहीं हुआ है, तो अगर lunch हो जाता तो हम लोग को बहुत आराम होता कि नहीं, एक तो headache घट गया, फिर we would have you know went forward. They just asked us to leave because according to them, without permission in the premises, we cannot. Who's providing the permissions is the biggest problem. If the manager is here, then we could have asked him also. But pehle hi bol raha hai ki kisse permission liye, this that, and the clear instructions was downstairs was ki you cannot shoot in the lobby, okay, in the check-in lobby. So we hadn't taken any shots at the check-in lobby. But when once we went up there, I don't know what the fuck do they need to hide. You know, you need to beep that out. Problem kya hai pata hai? Problem ye hai ki ये जो पूरा ऑर्गेनाइजेशन चला रहा है ना, ये लोग साले ऑर्गेनाइजेशन को बनाते नहीं है, बिगाड़ते हैं। ये सिर्फ आते हैं, काम करते हैं और इनको पैसा मिल जाता है। एंड दे डोंट नो हाउ टू बिहेव विद कस्टमर्स, दे डोंट नो हाउ टू ट्रीट द कस्टमर्स, जिनके वजह से ये पूरा बिजनेस चल रहा है, जैसे कि हम लोग। वन मोर थिंग आई वांट टू से इन योर चैनल ऑलरेडी, नो योर कैमरा, नहीं, बात ये है कि अगर मालिक होता ना, यू डोंट हैव बिहेव्ड इन दिस वे, आई कैन गिव यू इन रिटर्न। बट ये प्रॉब्लम ना ऑनर का भी होता है, व्हेन दे हायर पीपल, दे डोंट हायर अ स्टूडेंट who is from hospitality. अच्छा, experience है। experience, because अगर आप कोई भी अच्छे restaurant पे जाओगे, hotel पे जाओगे, they only hire who are experienced at least 5 years, who are from good colleges, who are from good brand colleges. And ये लोग जो है ना, ये साला 12th pass का होगा या फिर कोई और course उस करके जिंदगी में कुछ कर नहीं पाया होगा। चल सही बोला ना, and that's the only reason they don't know how to be, क्योंकि एक hospitality का student को अच्छे से train किया जाता है। Not at all expected from Dikwa. Actually, I had very high hopes regarding this place because मैंने देखा है यार, मेरे दोस्त लोग गए हुए हैं, मैंने देखा हुआ है इस जगह को. It was a very good place indeed because वो view ही अलग था. This was your first time? Exactly, this was my हुआ नहीं. View बहुत मस्त था यार, क्या आलिशान लग रहा था, कहाँ पहुँच गया, दुबई का रूफटॉप में हूँ, मुझे ऐसा लग रहा था. वो पुरानी कहावत है ना, all that glitters is not gold. आपको फोटो में देख के आप धोखा मत खाना, द प्लेस इज रियली बैड, अगेन आई एम सेइंग इट, डू नॉट कम ओवर, डू नॉट। मैं अगर सब चीज को साइड में रखता हूँ, द प्लेस वाज नॉट इवन क्लीन, इट्स नॉट इवन फर्स्ट थिंग, द प्लेस वाज पूरा पूरा टेबल पे, टेबल कैसा था यार, पूरा पड़ा हुआ। भाई
एक तो पूरा सामान लेके आए यहाँ पे 10 लाख का होगा। प्रोफेशनल फोटोग्राफी का यही प्रॉब्लम है, वी हैव टू ऑलवेज कैरी आवर बैग्स, कब लग जाए मालूम नहीं। हाँ, 3 लेंस है। यस, ओके। सो एक जगह पे फुल बेइज्जती करा के, मतलब बेइज्जती कराया नहीं है, ये जो जगह है वी गॉट अप्रिशिएटेड फॉर ब्रिंगिंग आवर कैमरास। और प्लेस बहुत ही अच्छा है, बहुत ही शानदार है। तो मैं इतना कहना चाहूँगा, भगवान के घर में देर है अंधेर नहीं। यहाँ पे आए मोमो आई एम पे, दे हैड सच अ गुड जेस्चर। ओके, सो आई जस्ट वॉन्ट टू से मोमो आई एम, यहाँ पे आओ यार, बहुत अच्छा खाना मिलता है। मैं पहले भी यहाँ पे आ चुका हूँ एंड दे ट्रीट यूट्यूबर्स सो गुड। दैट गर्ल आस्क्ड यू? या या, जब हमने कैमरा निकाला ना तभी रिसेप्शन पे जो लड़की थी उन्होंने पूछा यूट्यूबर, स्माइल आया। तो मैंने ऑर्डर किया ये मॉकटेल जिसका नाम है पिंग पॉन्ग। स्वीट, हाँ, इट्स प्योरली ऑफ लीची। और मॉकटेल्स करने के बाद अभी तक लंच नहीं हुआ है, तो इसी के बाद लंच करेंगे। पता नहीं वीडियो कहाँ तक जा रहा है, क्या हो रहा है, तो मैं बीच बीच में, मतलब आई विल मेक दिस वीडियो इन टू पार्ट्स ताकि आप लोग भी देखने में आसानी हो, छोटा छोटा पार्ट्स 8 to 10 minutes एंड ऑल। सो दिस प्लेस इज़ रियली नाइस, बहुत अच्छा लग रहा है आके, एंड आई विल कम हियर मोर इन द नियर फ्यूचर। दिस इज़ मोमो आई एम एट सॉल्ट लेक, सो दिस रियली गुड प्लेस। और मैं एक्चुअली वॉशरूम में एज यू कैन सी, यस आई एम एंजॉयिंग एक्चुअली, पूजा वाइब्स। आई एम अ नोवाइस एंड यू गाइस आर वेरी सीजन्ड, ठीक है। और मेरा पहला व्लॉग ही है, वो भी एक कोलैब है इतना बड़े बड़े लोगों के साथ, तो प्लीज़ गिव मी सम आइडियाज कि किस तरीके से एक अच्छा व्लॉगिंग चैनल को हैंडल किया जाता है। व्हाट आर योर टिप्स?